السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. وقال تبارك وتعالى: ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا. وقال تعالى: الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. محترم ومحتشم برادران اسلام، عزیز و بزرگ اور دوستو، اور خاص طور پر ہمارے ناسوٹ بستی کے جو مہمانان اعزام ہمارے اس مادر علمی میں تشریف لائے ہیں، آپ کے ہم دل کی گہرائیوں سے شکر گزار ہیں کہ آپ نے مدرسے کے اس پروگرام کو آپ کی آمد سے صدا بہار بنایا. رب کریم آپ کی ان قربانیوں کو بے انتہا قبول فرمائے، شرف قبولیت سے نوازا. رب کریم کا سب سے پہلے یہ عاجز شکر ادا کرتا ہے کہ دینیا اور مکتب کے اس عظیم الشان جلسے میں شرکت کی سعادت اس عاجز کو میسر آئی ہے. اور اس کے بعد حضرت الاستاذ حضرت مولانا عبد الرحمن صاحب زیدہ مشکور حفظہ اللہ و رعاہ، اللہ تبارک و تعالی حضرت مولانا کو شفائے کلی نصیب فرمائے، عافیت نصیب فرمائے، اور ہمارے اس جامعہ کو رب کریم صدا بہار فرمائے، سرسبز و شاداب فرمائے، اور اس کا یہ باغ صدا بہار پھیلتے ہی رہے، پھولتے ہی رہے، اور اس کا فیض چہارگاہ عالم میں پہنچے. حضرت مولانا کا بھی شکر گزار ہے کہ حضرت نے اس عاجز کو اس عظیم جلسے میں شرکت کا موقع عنایت فرمایا. بہت ہی خوشی اور مسرت کا موقع ہے کہ یہ بہت ہی عظیم الشان جلسہ رہا، بہت ہی اچھا پروگرام رہا. فیصلہ کرنا مشکل ہے کہ مکتب کا جلسہ ہے، دینیات کا جلسہ ہے، یا دارالعلوم کا جلسہ ہے. عموماً جلسوں میں جو بہت ساری کمزوریاں، خاص طور پر مکتب کے جلسوں میں بہت ساری کمزوریاں پائی جاتی ہیں، ہمارے اساتذہ کرام اور علماء کرام کی نگرانی میں ہونے کی وجہ سے بہت ساری چیزیں یہاں الحمدللہ وہ سب حذف ہوئی اور سیکھنے کو ملا کہ مکتب کا جلسہ کیسا ہونا چاہیے، یعنی ایسا ہونا چاہیے. مکاتب اور دینیات میں جو بچوں کو سکھانے کی چیز ہے، جتنی جزئیات مکاتب میں سکھائی جا سکتی ہے اور سکھانی چاہیے، تأثر کے ذیل میں ایک بات سب سے پہلے یہ عرض کروں گا کہ وہ تمام اس پروگرام میں پیش کی گئی، چاہے پھر وہ محفوظات یعنی دعائیں، کلمات، کلیمے جو یاد کرنے کی چیزیں ہیں وہ ہو، یا پھر سیرت ہو، عقائد ہو، یہاں تک کہ نورانی قاعدہ اور ناظرہ، یہ سب چیزیں اس پروگرام میں پیش کی گئیں. عموماً مکتب کے پروگراموں میں، دینیات کے پروگراموں میں ہوتا یہ ہے کہ جو پریزنٹیشن پیش کیا جاتا ہے، جو جلسے میں محاضرہ ہوتا ہے، وہ کچھ تقریریں ہوتی ہیں اور کچھ نعت نظم ہوتی ہے، بس جلسہ اسی کے ارد گرد گھومتا ہے. اس کی مثال تو ایسی ہوئی کہ آپ اپنے دکان میں سیمسنگ فون کی سیلنگ کرتے ہیں اور ڈسپلے پر جو مال دکھا رہے ہیں وہ ایپل کا دکھا رہا ہے، تو جو پڑھایا جا رہا ہے وہی دکھایا جائے تاکہ پتہ چلے کہ بچے کیا پڑھ رہے ہیں. اب ظاہر ہے کہ یہ مکتب کے بچے جو ہوتے ہیں، چھوٹے چھوٹے مکتب ہیں،
तो वहां कोई मकसूद ये नहीं है कि भाई इनको मुकर्रर बनाया जाए और इनकी तकरीर का इजहार मुजाहरा किया जाए। मकसूद ये है कि दीन का जो बेसिक और दीन की जो बुनियादें हैं वो इन बच्चों को दी जा रही है, उसी का मुजाहरा होना चाहिए। और अल्हम्दुलिल्लाह ये मुजाहरा यहाँ अला वजहिल अदम देखने को मिला। रब्बे करीम इस जलसे को खूब कबूल फरमाए, और सबसे ज़्यादा मुबारकबादी के काबिल हमारे वो असातिज़े किराम हैं जिन्होंने इन नौनिहालाने कौम को तैयार किया है, अपनी सलाहियतों को और अपनी जानों को इनके पीछे खपाया है। सबसे ज़्यादा मुबारकबादी के काबिल वही असातिज़े किराम हैं। तो माशाल्लाह प्रोग्राम हर एतबार से बिल्कुल कामयाब है, हर एतबार से बिल्कुल मुकम्मल है। अल्लाह अज़्ज़ व जल इसको मज़ीद तरक्यात के बामे उरूज पर पहुँचाए। और अभी तो कहा जा रहा है कि यह हमारा दीनियात का पहला जलसा है, जब हुस्न इफ्तिताह जलसे का इस तरह शानदार हो रहा है तो आगे माशाल्लाह और कितनी इसमें चार चांद लगते चले जाएंगे। रब्बे करीम से यही दुआ है हमारे दीगर शोबा जाते जामिया में जिस तरह तरक्की हो रही है और होती जा रही है, रब्बे करीम इस शोबे में भी भरपूर तरक्कियात हम सबको नसीब फरमाए और जामिया को इस शोबे में भी हुस्न कारकर्दगी के साथ इखलास और इलाहियत के साथ मजीद आगे बढ़ा है। अजीज दोस्तों, इल्मे दीन की अहमियत हम सब जानते हैं। इल्मे दीन और इल्म की अहमियत का अंदाज़ा हम इस बात से लगाएं कि कुरान मजीद की इब्तदाई आयात जो नाजिल हो रही है, शरीयत में सबसे अहम तरीन इबादत नमाज है। लेकिन पहला हुक्म नमाज का नहीं दिया गया, सबसे पहला हुक्म इकरा का दिया, पढ़िए, इल्म हासिल कीजिए। और मजीद कमाल की बात यह है कि उन्हीं इब्तदाई आयात में इसकी अहमियत के पेश नज़र यह हुक्म एक मरतबा नहीं दो मरतबा दिया गया, कि औरत का हुक्म पढ़ने का हुक्म दो मरतबा दिया गया। एक है इल्म और एक है नॉलेज जिसको मालूमात कहा जाता है। इल्म अलग चीज है, नॉलेज और मालूमात एक अलग चीज है। समझना बहुत आसान है कि नॉलेज शैतान के पास भी, मालूमात शैतान के पास भी बहुत थी, लेकिन वो मरदूद हुआ, रजीम हुआ, रांदे दरगाह हुआ। मालूम यह हुआ कि नॉलेज का आ जाना, मालूमात बटोर लेना, कुतुब खाने के कुतुब खाने खंगाल लेना, ये काफ़ी नहीं, बल्कि हमें वो इल्म चाहिए जिसके बारे में कहा गया रक्सुल इल्म मारिफतुल्लाह। असल इल्म वो है, इल्म की असल मिठास वो है जिससे बंदे को अल्लाह अज़्ज़ व जल की सही मारिफत नसीब हो जाए। रब्बे करीम हमें ऐसे इल्म से नवाजे। आज के इस ईमान सोज माहौल में इन मकातिब और शोबे दीनियात की अहमियत बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। अकाबिर के मलफूजात से हम इसकी अहमियत का अंदाज़ा लगा सकते हैं कि अकाबिर ने यह बात फरमाई कि इल्मे दीन की मेहनत का जो जाल तालीम की नस्बत पर जो चल रहा है, वैसे दावत और तबलीग की मुबारक मेहनत भी है, खानपानी निज़ाम की मेहनत भी है, लेकिन तालीमी दानिश गाहों का जो सिलसिला दीनी नस्बत पर चल रहा है वो दो डिपार्टमेंट पर तकसीम है जिसको हम मकतब और दारुल उलूम के नाम से जानते हैं। तो अकाबिर ने, उलमा ने ये अपनी तहकीक पेश की है कि मदारिसे दीनिया और दारुल उलूम की तालीम फ़र्ज़े किफ़ाया का दर्जा रखती है और दीनिया और मकातिब की तालीम फ़र्ज़े आयन का दर्जा रखती है। क्यों? जाहिर है कि दारुल उलूम में हाफिज बन रहे, बना रहे, आलिम बन रहे, बना रहे, तो हर मुसलमान हाफिज बन जाए, आलिम बन जाए, ये कोई ज़रूरी तो है? दारुल उलूम में यही काम हो रहा है। और ये शरीयत में कोई फ़र्ज़े आयन की चीज़ भी नहीं कि सब आलिम होना चाहिए, सब हाफिज और आलिम होना चाहिए। तो जो काम दारुल उलूम के नाम पर दानिशगाहों में है वो गोया फ़र्ज़े किफ़ाया के दर्जे की चीज़ है। और मकातिब
में जो सिखाया जा रहा है, एक मुसलमान को सही मुसलमान बनाने की फिक्र और कोशिश और जानपिशानी की जा रही है, ये फर्ज़े आइन के दर्जे की चीज है। इसलिए कि मुसलमान को सही मुसलमान बनाना ये फर्ज़े आइन है, और उसमें भी बुनियादी चीज, सबसे बुनियादी चीज अकीदे और ईमान का तहफ्फुज़ है। आज के इस ईमान सोज माहौल में, हमारे मुल्क में हो या इंटरनेशनल लेवल पर हो, ईमान को लूटने और खसोटने की और नई नस्लों को ईमान से महरूम करने की अलग अलग प्लानिंग, स्कीमें और साजिशें की जा रही है, तो ऐसे इस दौर में जरूरत है कि मकातिबे दीनिया और दीनियात के शोबे में सबसे ज्यादा जो मेहनत की जाए, और बच्चों को जो सिर्फ पढ़ाया नहीं, लफ्ज पर तवज्जो चाहूंगा कि अकाइद और ईमानियात जो मकतब में लिया जा रहा है, ये आज के इस दौर में सिर्फ पढ़ाने की नहीं, पिला देने की जरूरत है। अकाइद और ईमानियात, इसका इस्लाम से ऐसा अटूट रिश्ता है, एक मुसलमान से इसका इतना मुस्तहकम और मजबूत रिश्ता होना चाहिए और है, कि इसको सिर्फ पढ़ाना नहीं है, इसको आज के इस दौर में पिलाने की जरूरत है। क्या मतलब पढ़ना और पिलाना, इसको एक मिसाल से, वही मिसाल से अर्ज करूंगा जो इस आजिस की पिछली मजलिस में गुफ्तगु हुई थी इम्तिहान की तैयारी के ताल्लुक से, और उसमें एक मिसाल ही अर्ज की गई थी कि बच्चे को सिखाया जा रहा है, बेटा अच्छे बच्चे कौन होते हैं, दो तीन साल से उसको यही पूछा जा रहा है, बेटा अच्छा बच्चा कौन होता है, तो मम्मी पापा उसको जवाब भी बोल रहे हैं, बेटा अच्छा बच्चा वो होता है जो मम्मी पापा का कहना मानता है। दो तीन साल से बच्चे को यही बुलवा रहे हैं, सवाल भी कर रहे हैं, जवाब भी दे रहे हैं, वही सवाल वही जवाब भी कर रहा है। ये बार बार का मुजाकरा इस बात को बच्चे के दिलो दिमाग में रासिको बेवस और जागुजी किया जा रहा है, इसको कहा जाएगा कि ये पिलाया जा रहा है। आज अकीदा और ईमान इस तरह पिलाने की चीज है। ठीक है, दावत और तबलीग की मुबारक मेहनत में हमें अल्लाह वालों की तरफ से, साथियों की तरफ से यह खूब ईमान बनाने की मेहनत की जा रही है और की जानी चाहिए। जुमले हम बार बार सुनते हैं, करने धरने वाली जात अल्लाह की है, अल्लाह बहुत बड़े हैं, अल्लाह के चाहे बगैर कुछ नहीं होता है, इज्जत देने वाली जात अल्लाह की है। ये जो अकाइद और दीनियात है, ये जो बेसिक अकाइद है, ये आगे जाकर नहीं, ये इसी जगह पर, इसी मौके पर हमारे बच्चों को पिला देने की जरूरत। आमतौर पर जो बस्तियों में मकातिब और दीनियात का निजाम होता है, वहां तो ये है कि एक तरफ स्कूल भी भेजना है और एक तरफ ईमान के तहफ्फुज के लिए मकातिब और मदरसे में भी भेजना है। ये मकातिब दीनियात की अहमियत इस ईमान सोज माहौल में इसलिए जरूरी है कि वहां असरी तालीम के नाम पर कुछ न कुछ तो दे दिया जा रहा है, लेकिन नस्लों के ईमान के साथ खिलवाड़ किया जा रहा है, और ये बताया जा रहा है अलग अलग अंदाज में ईमान के खिलाफ काम किया जा रहा है। एक साहब ने अभी हमें बताया कि हमारा बच्चा माजूर है, बंबई में माजूर बच्चों की दो या तीन, बंबई ऐसा बड़ा शहर तो दूसरी जगह का क्या हाल होगा, दो या तीन माजूरीन बच्चों के स्कूल से। अब वो माजूर बच्चा है, बहुत सारे किस्म के माजूर बच्चे वहां पढ़ते हैं, और वो गैरों के हाथ में। अब बच्चे को 24 घंटा अगर घर में बिठा कर रखेंगे तो उसका दिमाग भी नहीं खुलेगा, उसकी माजूरी और बढ़ सकती है, तो चाहे न चाहे उस बच्चे को स्कूल में कुछ वक्त के लिए भेजना पड़ रहा है। तो जो वाली माजूर बच्चा को रोज छोड़ने जाना पड़ता है, तो वो वाली खुद बता रहे थे कि अब जब हम स्कूल में बच्चे को छोड़ने जाते हैं तो रोजाना हम सुबह में देखते हैं कि वो इस तरह मूर्ति की तरह, मूर्ति के सामने जैसे झुकते हैं, वो माजूर बच्चा रोजाना वो इस तरह का काम करता है। जाहिर है कि अब वो बच्चा ऐसा माजूर है कि मसले की रोशनी में वो शरई मुकल्लफ नहीं, लेकिन यहां से हम ये अंदाजा लगा सकते हैं कि असरी दानिशगाहों में, स्कूलों में किस तरह की चीजें होती हैं, और मासूम बच्चे कोरी सिगरेट उनको पता भी नहीं कि उनके ईमान के साथ क्या खिलवाड़ हो,
और मिसाल के तौर पर जैसे वहां ये सोच बनाई जा रही है, बच्चों को ये बावर कराया जा रहा है कि इल्म देने वाली देवी का नाम सरस्वती है, वहां ये पिलाया जा रहा है, ये ईमान के साथ खिलवाड़ किया जा रहा है। अब ये कौन बताएगा, ये जो जरासीम वहां दिए जा रहे हैं, मकातिब की दीनियात के शोबे की इतनी जरूरत क्यों है, ये फर्जे आइन के दर्जे की चीज क्यों है कि वहां से जो जम्स और जरासीम से इन पर छिड़काव किया जा रहा है, ये मकातिब दीनिया की मेहनत उस जरासीम का एंटीबायोटिक है, उसकी मुदाफात करेगा, उसको रोक करेगा। अब यही बच्चा जब हमारे मदरसे में आएगा, मकतब में आएगा, और हम उसको सूरह रहमान की तालीम देंगे, तो अल्लाह ताला फरमाएंगे अर रहमान अल्लमल कुरान, इल्म देने वाली जात वो देवी नहीं है, अल्लमल कुरान मुअल्लिम अल्लाह की जात। ये अकीदा हमारे नस्लों के ईमान की हिफाजत के लिए, इन अकीदों को और ईमान को पिलाना इस दौर में इसकी जरूरत बहुत ज्यादा है। आज इस बात की भी बहुत कोशिश चलाई जा रही है कि हमारे मदारिस दीनिया में असरी तालीम का भी इंतजाम हो जाए, असरी तालीम भी चले, और बहुत सारी जगह चल रही है, अच्छी बातें चले, कोई हरज की बात नहीं, लेकिन एक लम्हे फिक्रिया और चोर की दाढ़ी में तिनका ये नजर आ रहा है कि सच्चर कमेटी की कई साल तकरीबन 5 से 8 साल पुरानी रिपोर्ट के मुताबिक मुसलमानों के बच्चे स्कूल्स में कॉलेजेस में 97.5% तकरीबन 97.5% बच्चे स्कूल में पढ़ रहे, फिर वो मकतब में भी उसमें से कुछ जा रहे हैं, और दारुल उलूम के नाम पर जो मदारिस दीनिया है उसमें पढ़ने वाले बच्चों का ग्राफ और रेशो और फीसद 2 से 2.5% बस, ठीक है कोई बात नहीं, क्योंकि फर्ज किफाया के दर्जे की चीज है, लेकिन अलमिया यह है कि इन 2.5% की इतनी फिक्रें क्यों की जा रही है कि 2.5% आप वो असरी तालीम स्कूल जरूर पढ़ें, उसकी इफादियत का कोई इनकार नहीं, लेकिन चोर की दाढ़ी का तिनका यह समझ में नहीं आ रहा है कि इतना जोर क्यों लगाया जा रहा है, 2.5% पर इतनी मेहनत क्यों की जा रही है, उधर 97.5% के ईमान लूटे जाने की का आखिरी फैसला किया जा चुका है, वकुंतुम अला शफा हुफरतिन मिनन नार, आखिरी गड्ढे और दाने तक पहुंचाया जा चुका है, उन 97% के ईमान की हिफाजत की फिक्रें कौन करेगा और क्यों नहीं की जा रही है, इधर 2.5% पर इतना जोर क्यों लगाया जा रहा है, कुछ उसमें हमारी कमजोरियां भी है, हमारी सादगी कह लो, हमारी कमजोरी कह लो, मिसाल के तौर पर अभी छुट्टी होने वाली है, हमारा एक दौरे का तालिब इल्म रेलवे स्टेशन से घर जाने वाला है, उसके कोच का नंबर है S7, S7 के सामने खड़ा है, हम लोग असल में जब सफर में जाते हैं आदत न होने की वजह से हड़बड़ाहट का शिकार होता है, क्या होगा ट्रेन छूट जाएगी ऐसा होगा, तो वह S7 के सामने खड़े रहके एक प्रोफेसर साहब को पूछता है कि सर S7 किधर है, तो वो बेचारा क्या सोचता है कि यार ये दाढ़ी वाले मुल्ला जी S7 के सामने खड़े रहकर पूछ रहे हैं, S7 वो जानने के लिए नहीं पूछ रहा, वो हड़बड़ाहट है कि क्या होगा, डब्बा मिस तो नहीं हो जाएगा, तो हमें ऐसे वकार के साथ हर जगह रहना है कि किसी जगह इस ताल्लुक से हम अपने तर्ज अमल से इस बात का सबूत न पेश करें कि गोया हम अनएजुकेटेड लोग हैं, असली तालीम से कोसों दूर लोग हैं, ऐसा ना का ऐसा तासुर न पेश किया जाए। इसी तरह स्कूल्स का निजाम है, कॉलेजेस का निजाम है, तो उसमें भी अलग अलग सेक्शन है, डिपार्टमेंट, एक उस्ताद साइंस के सब्जेक्ट के मास्टर है, उन्होंने उसमें मास्टरी की है, वो हर क्लास को साइंस ही पढ़ा है और उन्होंने उसी में मास्टरी की, तो उनको जाकर कोई कभी ये क्यों नहीं बोलता है कि सर आप मैथ्स की तरफ तवज्जो क्यों नहीं दे रहे, आपने साइंस का फूटा गाड़ के क्यों रखा है, उधर कोई नहीं बोलता है, बस वहां जवाब यही है जो हमने पढ़ लिया है, लिकुल्ली फनिन रिजाल,
जब निकल निकलिन रिजान वो अपने मैदान का माहिर, वो अपने मैदान का माहिर, तो हम अपने दारुलूम के मैदान के शेख सवार। तो फिर यहाँ जोर क्यों लगाया जा रहा है कि तुम ही डॉक्टर बन जाओ, तुम ही इंजीनियर साहब बन जाओ। तो अच्छा ये बताइए कि इसके पीछे एक चोर की गाड़ी का तिनका बताओ कि अगर बन भी जाए, मान लीजिए कि एक जुबेर साहब जो मौलाना भी बने, डॉक्टर साहब भी बने, तो अब उनको क्या बोलना पड़ेगा? डॉक्टर मौलाना मुफ्ती कारी जुबेर साहब, ऐसा ही बोलना पड़ेगा। तो अब ये डॉक्टर जुबेर साहब मस्जिद में इमामत कराने कभी जाएंगे? ये डॉक्टर जुबेर साहब कभी मस्जिद की इमामत कराएंगे? तो क्या होगा? चोर की गाड़ी का तिनका ये है, साजिश ये समझ में आ रही है कि हमारे मिंबरों मेहराब खाली कर दिए जाए। इन बारीकियों को समझने की जरूरत है, बाकी ताकतों की स्कीमों और प्लानिंग को समझने की जरूरत है कि हमारी नस्लों का ईमान कैसे छीना है। ये ईमान और अकीदा इनको खिलाने की जरूरत है। उसके साथ साथ माजरत के साथ हमारे मकतब और दीनियात के जो असातिज़ा किराम हैं उनकी खिदमत में भी कुछ बातें गोशगुजार करनी है। अल्लाह अज़्ज़ा वजल ने हमें जिस खिदमत के साथ वाबस्तगी नसीब फरमाई है, मस्जिद में बैठकर हलफिया कहा जा सकता है कि इस मनसब का कोई मुकाबला नहीं। खैरुकुम मन तअल्लम अल-कुरआन वअल्लम, अगर कोई मकतब के जलसे में कोई शेखुल हदीस साहब को बुलाए और नूरानी कायदा पढ़ाने वाले मौली साहब, नाजरा नूरानी पढ़ाने वाले हाफिज साहब, अगर उनसे वो शेखुल हदीस साहब ये पूछते हैं कि मौलाना जी आप क्या पढ़ाते हैं, तो अब पूछने वाले चूंकि शेखुल हदीस साहब हैं तो ये सोचते हैं कि मैं कैसे बोलूं कि नूरानी पढ़ाता हूं, मैं कैसे बोलूं कि नाजरा पढ़ाता हूं। शेखुल हदीस साहब के पास तो तीन रुमाल, एक लाल, एक पीला, एक सफेद है, इतनी भारी भरकम शख्सियत के सामने मैं कैसे बोलूं? तो क्या जवाब दिया जाता है? हजरत बंदा जलालैन शरीफ का मतन पढ़ाता है। हमारे उलमा समझ सकते हैं क्या कह रहे हैं, बंदा जलालैन शरीफ का मतन पढ़ाता है। अजीजों बुजुर्गों, टाइटल तो बहुत अच्छा है, उन्मान तो बहुत अच्छा है, लेकिन इसके अंदर कुरान मजीद की इंसर्ट छुपी हुई है। आप कुरान मजीद की तौहीन कर रहे हैं। क्या हमारे नजदीक जलालैन का मकाम कुरान मजीद से बड़ा हो सकता है? हरगिज नहीं। हम तो शान के साथ कहेंगे कि बंदा खादिम कुरान मजीद, यह हमारे लिए इफ्तिखार है, यह हमारे लिए एहसास है, यह हमारे लिए दुनिया और आखिरत की फलाह का जामिन है। तो क्यों हम एहसास कमतरी का शिकार? खुदा की कसम, मकतब के असातिज़ा इकराम का इतना अजीम शान मकाम है, कुरान सुन्नत की रोशनी में हम गौर कर लें। खैरुकुम मन तअल्लम अल-कुरआन वअल्लमा की रिवायत हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु से मरवी है। उस रिवायत के रावी अबू अब्दुर्रहमान सुलमी का वो मलफूज और फरमूद पढ़ लें कि इसी रिवायत ने मुझे इस मस्जिद में मकतब के बच्चों को पढ़ाने बैठाया। हमारे अकाबिर में सर खैर ताइफा हजी इमदादुल्ला महाजिद मक्की रहमतुल्लाह अलैह के शेर मियाजी नूर मोहम्मद, इतने बड़े बड़े अकाबिर, अकाबिर के अकाबिर के अकाबिर, जहां से सिलसिले फैज चल रहा है, उनके नाम का हिस्सा है मियाजी। मियाजी किसको कहते हैं? मकतब के उस्ताद। चूंकि वो मकतब में के बच्चों को पढ़ाते थे इसलिए उनका लकब है मियाजी। तो कभी भी कभी भी कभी भी मकतब पढ़ाने वाले, नाजरा पढ़ाने वाले, नूरानी पढ़ाने वाले, हिफ्ज पढ़ाने वाले बहुत पुरजोर अंदाज में यह आजिज कहेगा, कभी भी एहसास कमतरी का शिकार होने की जरूरत नहीं कि वो तो शेखुल हदीस है, वो तो शेखुल हदस है। भाई हम शेखुल कुरान, हम अल्लाह के किताब की बराए रास खिदमत कर रहे हैं। सलाहियतों से कुछ नहीं होता है, इंदल्लाह क्या मकबूल हो जाए, किसका मकबूल हो जाए, किसको पता है? हमारे ये मकतब के असातिज़ा किराम जो हमारे असातिज़ा किराम के दर्जे के अकाबिर हैं, मौलाना सईद साहब हमारे मदरसे में कितने सालों से पढ़ा रहे हैं, इन्होंने क्या कुर्बानियां दी हैं, इनकी रातों की कुर्बानियां, ऐसे बहुत मौलाना हुज़ैफ़ा साहब है और कई हमारे इस तरह के अकाबिर हैं, कई असातिज़ा हैं, हम इनकी खिदमत को सलाम करते हैं।
बहुत अजीम शान और बेमिसाल खिदमत है, तो कोई भी मकतब के उस्ताद को कभी भी एहसास कमतरी का शिकार होने की जरूरत नहीं। अरे यार, हम दो तरह के एहसास कमतरी का शिकार होते हैं। एक तो ये कह रहे यार मैं तो नूरानी पढ़ाता हूँ, मैं तो नाजरा पढ़ा लेता हूँ, ये करता हूँ, और एक दूसरा एहसास मरूबियत की दूसरी वजह कि जरा सी कोई गाड़ी वाला आ गया, जरा सा कोई अहले सरबत में से नजर आ गया तो हम मरूब हो जाते, मुतासिर हो जाते। नहीं, कोई जरूरत नहीं है। हम ये अडानी अंबानी से मुतासिर होने वाले नहीं है। हमारे पास जो दौलत है, किताबे मुकद्दस अल्लाह का जो कलाम है, ये अडानी अंबानी कोई पत्थर की हमारे पांव की धूल के बराबर नहीं। वो नेमत अल्लाह ने हमें नसीब फरमाई, हम किसी मालदार से मुतासिर नहीं होंगे। इनका ये मर्सिडीज में घूमना या बीएमडब्ल्यू में घूमना हमारी निगाहों को खीरा नहीं करेगा। हमारे पास उससे बहुत बेमिसाल अल्लाह की नियामत मौजूद है, बस उस नियामत की कदरदानी की जरूरत है, उसमें आगे बढ़ने की जरूरत है। सूरह फातिहा की इस हदीस में आयात पढ़ी, असातिज़ाए किराम जो दीनी खिदमत सर अंजाम देते हैं, सूरह फातिहा की इब्तदाई आयात की रोशनी में ये बात अर्ज करनी है कि हर उस्ताद मुरब्बी और मुरब्बी होने के नाते तखल्लुकु बि अखलाकिल्लाह का वो मुकल्लफ। सूरह फातिहा की इब्तदाई आयात की रोशनी में ये बात अर्ज करनी है अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन कि असल तरबियत करने वाली जात अल्लाह की और उस्ताद सबक के दर्जे में एक मुरब्बी है, तो उस मुरब्बी और उस्ताद में क्या सिफत होनी चाहिए, क्या कमालात होने चाहिए। सूरह फातिहा की ये आयात हमको बता रही है सबसे पहले अर्रहमान अर्रहीम, सिफत रहमत, शफ़क़त और रहमत, मवद्दत और मोहब्बत अपने बच्चों के साथ, अपने इन जिगर पारों के साथ दिल की गहराइयों से अटूट रिश्ता होना चाहिए। हजरत नदवी रहमतुल्लाह अलैह ने एक मकाम पर जहां बेदीनी को आम होता देखा और वहां के असातिज़ाए किराम को जब खिताब फरमाया था तो उसमें ये कहा था कि ये तुम्हारे उम्मत के नौनिहालान, ये हमारे जिगर के टुकड़े, हमारे अकाबिर ने इनको हमारे जिगर का टुकड़ा बताया। तो सबसे पहली बुनियादी चीज मुअल्लिम और मुरब्बी में रहमान और रहीम, सिफत रहमत और शफ़क़त की जरूरत। दूसरी सिफत मालिक यौमिद्दीन दारोगीर भी जरूरी है, पकड़ दकड़ भी जरूरी है। लिमा, बच्चों आपने ऐसा क्यों किया, आपका पैजामा टखने से नीचे क्यों है। दारोगीर भी जरूरी है, पकड़ दकड़ भी जरूरी है, सरजनिश भी जरूरी है। एक जुमला किसी ने बड़ा प्यारा कहा है, न ढीला बनो न ढेला बनो, न ढीला बनो न ढेला बनो। इतनी शफ़क़त भी जरूरी नहीं है कि आप बेटा आप जरा सर पे बैठ के मूत, वहां जाके क्यों मूत रहा है। इतनी शफ़क़त की भी जरूरत नहीं है, दारोगीर भी जरूरी है, पकड़ दकड़ भी जरूरी है। ये तो अल्लाह ताला ने की सुन्नत है, अल्लाह का निजाम है। लिमा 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 तो हरिमुहा हल्लल्लाह, अल्लाह ने नबी करीम अलैहिस्सलाम से लिमा के जरिए सवाल फरमाया। तो पकड़ दकड़, दारोगीर, सरजनिश ये भी जरूरी है। शफ़क़त और रहमत के मादे के साथ अगर वो खत्म है सिर्फ मालिक यौमिद्दीन तो फिर जज्बे इंतकाम पर हम आ जाएंगे। इससे हमारी भी अकीदत, मुअल्लिम और मुरब्बी की अकीदत भी बर्बाद होगी और बच्चों को भी कुछ नहीं आएगा। और सजाएं भी ऐसी हो थोड़ी बहुत, अब तो कानून भी बनते जा रहे हैं, और पहले तो हम डरते थे, बच्चे तलबा डरते थे, अब उस्ताद डरते हैं कि भाई क्या होगा अगर किस टेम्परेचर में हमें डांटना है, किस लकड़ी से और कितना हमें मारना है। हमारे उस्ताद शेख यूनुस साहब जौनपुरी रहमतुल्लाह अलैह ज़राए ज़राफ़त फरमाते थे कि बच्चों अमरीका को कह दिया है कि एक ऐसी डंडी बना दो कि जब बटन दबाए तो वो जाके मार के आ जाए, और एक दूसरा बटन ऐसा हो कि जब वो दबाए तो वो डांट के आ जाए। हजरत बड़ी शफ़क़त के साथ, बड़ी मोहब्बतों के साथ तलबा को इस तरह डांट पिलाया करते थे, और उन डांटों की जो लज्जत है वो नाकाबिले बयान, उन डांटों का जो सुरूर है, उसका जो कैफ है वो नाकाबिले बयान। जिन
बच्चों ने जमाने तालिबे इल्मी में अपने अकाबिर असातिज़े किराम की कड़वी कसेली सुन ली और उनको अपनी तरबियत और इल्म में तरक्की का जरिया बना लिया, वो आगे जाकर चमकते हैं, अल्लाह उनसे आगे जाकर काम लेते हैं और फिर उस मुद्दत में वही असातिज़े किराम ज्यादा याद आते हैं जिन्होंने इस तरह की तरबियत फरमाई। तो पकड़ धकड़ में भी थोड़ी सख्ती जरूरी है, वरना वो हाल होगा कि सर सैयद साहब ने अपने कॉलेज में ऐलान किया था कि तमाम स्टूडेंट्स को जोहर की नमाज मस्जिद में पढ़नी, जो बच्चा मस्जिद में नहीं पढ़ेगा, एक नमाज छोड़ेगा तो एक रुपया उसको पनिश होगा, जुर्माना देना पड़ेगा। तो बच्चे क्या करते थे, एडवांस में 31 रुपए जमा करा देते थे कि 1 रुपया देने से क्या होगा, 31 रुपए पहले ही ले लो, तो जब ऐसी सजाएं होगी तो उससे क्या होगा, कुछ नहीं होगा, यही सूरत हाल। तो बहरहाल मालिक यौमिद्दीन पकड़ पकड़ की जरूरत है, दारोगीन भी जरूरी है। इय्याका नअबुदु, रब्बे करीम आपने हमें दीन की खिदमत के लिए कबूल फरमाया है, ये आप ही का करम है, हमारे अंदर कोई सलाहियत नहीं, हमारी कोई औकात नहीं, वो कलाम जो रब्बे करीम की जाते अकदस से निकला हुआ करम है, ये नापाक जुबानी साबिल नहीं है कि उसको पढ़ सके, लेकिन ये तो मेरे रब का करम है कि उसने इसको पाक करने के लिए इसको चला दिया है, इजाजत दे दी है। तो हम इसको अपने लिए बड़े शरफ की बात समझे, इय्याका नअबुदु, या अल्लाह ये एहसास के मकाम तो आपने दिया है लेकिन हम इबादत तेरी ही करते हैं, हम बहुत छोटे हैं। जज्बे इबादत, जज्बे तवाज़ु, मन तवाज़ा लिल्लाह रफ़अहु अल्लाह, इय्याका नअबुदु, हम अगरचे बड़े से बड़े शेखुल हदीस बन गए या फुला बन गए, टीका बन गए, जो बनना है बन गए, अल्लामा बन गए, फहामा बन गए, जो बनना है बन गए, लेकिन रब्बे करीम है तो आज भी आप ही के बन गए, वो इय्याका नस्तईन है तो आज भी हम आपकी मदद के तलबगार, आपकी मदद के बगैर हम इन बच्चों के साथ खुलूस के साथ वो काम नहीं कर सकते जो मतलूब है, आपकी मदद की जरूरत हमें इसमें भी। तो तीन सिफात जिक्र फरमाई, तवाज़ु हो, अल्लाह से मदद मांगना हो, इहदिनस्सिरातल मुस्तकीम, और राय हक की तलब अल्लाह से हमेशा मांगते रहना है। तो ये वो सिफात है कि जब उस्ताद में आती है तो रब्बे करीम उसको तरक्की अता फरमाते हैं और उसके फैज को आम और दाम फरमाते हैं। बात यह अर्ज करनी थी कि मकातिब में दीनियात के शोबे में जितनी चीजें पढ़ाई जानी चाहिए हर एक को उसका पूरा पूरा वक्त मिलना चाहिए, खासतौर पर अकाइद के बारे में। अकाइद का हाल तो यह है कि दारुल उलूम की के निसाब में भी जितने भी दारुल उलूम है, मदारिस दीनिया है, जिस इस्तेहकाम के साथ अकाइद होने चाहिए कहा जा सकता है कि नहीं। दो किताब ले देते हैं, एक शरह अकाइद है और एक अकीदतुत तहावीया है, अकीदतुत तहावीया में बहुत सारी जगह से अज़ब है। अब शरह अकाइद पढ़े, दलाई पर दलाई, दलाई के अकलिया, जवाब दर जवाब, भाई इसलिए तो अकल दरकार, जब अकल होगी, अकल ही लगती रहेगी तो जब उसमें दिल कैसे लगेगा, पिलाया कैसे जाएगा, वो राशि को पेवस कैसे होगा, पूरी तगोदो और मेहनत जो लगेगी, पूरी पूरी जो जान लगेगी वो दलील पर, दलील अकलिया पर लगेगी। तो कहने का खुलासा ये है कि मदारिस दीनिया में भी इस ताल्लुक से बहुत ज़्यादा बेदारी की ज़रूरत है। हमारे अकाबिर ने बहुत सोच समझकर निसाब मुरतब और मुतायन किया है, लेकिन इस वक्त जो ईमान सोच माहौल चल रहा है तो बहुत ज़्यादा लम्हे फिक्रिया है कि इस पर तवज्जो देने की ज़रूरत है। उसी के साथ साथ मदारिस मकातिब दीनिया में भी अकीदे पर बहुत ज़्यादा तवज्जो देने की ज़रूरत है, और जैसे कि कहा गया सिर्फ पढ़ना नहीं है, पिलाने की ज़रूरत है, उसके साथ तस्किए कुरान मजीद, उसके साथ सीरत तय्यिबा का मज़मून, और अल्हम्दुलिल्लाह ये तमाम चीज़ें हमारे बच्चों ने आज के प्रोग्राम में सिखाई, सुनाई और बताई। और ये बात हमारे दारुल उलूम के बच्चों में भी ज़रूरी है, बहुत सारी मौक़ों पर एक बात देखी गई कि हमारा बुखारी से फारिग होना होने वाला तालिबे इल्म अगर उसको पूछा जाए कि ईमानदारी के साथ बताओ आज तक आपने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत पर पूरी सीरत अज विलादत ता विसाल पूरी सीरत आपने किसी किताब में पढ़ी, कहेंगे कि नहीं पढ़ पाए।
भाई आपने छेचे सिहाय सिक्ता पढ़ ली, मौतैन पढ़ ली, शमाइल पढ़ ली, सब कुछ पढ़ लिया, लेकिन पूरी सीरत आज तक हम नहीं पढ़ पाए, ये बहुत बड़ी हमारी कमजोरी है। तो सीरत के शौबे को भी मजबूत करने की ज़रूरत है, महफूजात को भी मजबूत करने की ज़रूरत है। उसी के साथ साथ हमारी बस्ती से जो तशरीफ़ लाए हुए मेहमानान निज़ाम हैं, सबसे पहले तो हम उनकी खिदमत में दिल की गहराइयों से मुबारकबादी पेश करना चाहेंगे कि हमारे मौलाना सईद साहब ने बताया कि अल्हम्दुलिल्लाह हांसोट बस्ती से सिर्फ बच्चे जो बच्चे हैं बच्चियाँ नहीं, वो 65 बच्चे इस वक्त पढ़ने के लिए आ रहे हैं। और सबसे ज़्यादा हमारे इस दीनियात के शोबे की कामयाबी की दलील यही है कि अल्हम्दुलिल्लाह आज 65 बच्चे आ रहे हैं। और ये चूंकि पहला जलसा है तो हम बस्ती के बाशिंदगान से खुलूस और अदब के साथ दरख्वास्त करेंगे कि इंशाअल्लाह ये तादाद बढ़ती ही रहनी चाहिए और इसकी फिक्र आप हजरात के जिम्मे में। हम अगर अपने आप को दाई कहते हैं तो दाई के लिए सिर्फ एक दावत व तबलीग के तहत ही हम दावत पेश करें, शरीयत में इसका कहीं खास हुक्म नहीं है। दावत की ये भी शक्ल है कि अगर हमारी बस्ती में जहालत आम हो रही है, हमारे छोटे बच्चे मदरसे की तरफ नहीं आ रहे, तो हर मस्जिद की मस्जिदवार जमात इसका सर्वे करे, इसकी फिक्र करे कि हमारे इस महल्ले में कितने बच्चे हैं और कितने बच्चे मकतब में जाते हैं, कितने नहीं जाते, नहीं जाते तो क्यों नहीं जाते और उनके जाने की क्या शक्लें होगी। आज एक बहुत बड़ा अलमिया ये है कि दरमियान में सालिसी करने वाले, कम्युनिकेशन और रबते को मिलाने वाले लोगों की बड़ी कमजोरी है। एक बहुत बड़ी तादाद फुजला की जो बासलाहियत फुजला है, एक बड़ी तादाद जगह की तलाश में आज बैठी हुई, और मदारिसे दीनिया में एक बड़ी तादाद उन मदारिसे दीनिया की है जिनको अच्छे फुजला बासलाहियत असातिज़ा दरकार है, उसकी जरूरत है, वो तलाश में लगे हुए हैं। लेकिन अलमिया ये है कि इन दोनों को जोड़ने वाला कोई नहीं, वो उधर तलाश में लगे हैं, ये इधर तलाश में लगे हैं, बीच में जोड़ने वाला कौन है? अगर आपने किसी ऐसे को जोड़ दिया और उस इदारे में वो जुड़ गया, उसकी सलाहियत ठिकाने लग गई और इदारे को और तलबा को फायदा हो गया, तो ये खैर कसीर और सदक़े जारिया कहां तक चलेगा हम उसका तसव्वुर नहीं कर सकते। तो माशाअल्लाह बस्ती के तमाम आने वाले मेहमानान निज़ाम की खिदमत में दिल की गहराइयों से बहुत ज्यादा मुबारकबादी पेश करूंगा कि हमारी बस्ती के माशाअल्लाह ये जो प्रोग्राम पेश किया गया, बड़ी तादाद हांसोट वाले बच्चों की थी, इससे दिल इतना ज्यादा मसरूर है, इतना ज्यादा खुश है, हद बयान से बाहर है कि ये मासूम बच्चे किस स्टाइल में तकरीर कर रहे हैं। और एक कमाल की बात और सुनिए कि अगर यही बच्चे खाली किसी मकतब में, जो किसी महल्ले में मकतब का निजाम होता है, वहां के भी हमने हजारों जलसे देखे, वो जलसा और ये दीनियात का जलसा, इसमें जमीन और आसमान का फर्क है। ये फर्क क्यों आया कि ये दीनियात का शोबा एक दारुल उलूम के साथ जुड़ा है, एक बड़े कारखाने के साथ जब एक छोटी दुकान जुड़ी रहती है तो वो छोटी दुकान की शान भी अलग होती है। ये उस ब्रांड की शान, ये उस असल की शान है। तो ये भी हमारे लिए बहुत खुशायन पहलू है। बस्ती वालों को चाहिए कि इदारे का खूब तआवुन भी करें, और सबसे बड़ा तआवुन बस्ती में, हमारी बस्ती में कोई बच्चा दीनी तालीम से महरूम न रहे, हर महल्ले की मस्जिदवार जमात इसकी फिक्र करें, इसका सर्वे करें, इसकी कोशिश करें और हमारे उलमा की कदरदानी करें। उमूमन होता यह है कि हमारे यहाँ जो बाहर से आलिम साहब आते हैं मेहमान बनकर, मेहमान का इकराम अपनी जगह है, लेकिन उनके साथ इतना इजहार अकीदत होते हुए उनके सब मर जाएंगे, मर मिटे। और जो मुकामी उलमा है जो सालों से खिदमत कर रहे हैं, उनकी अजमत, अरे यार ये मौलाना तो रोज नजर आते हैं, अच्छा ये मौलाना अब्बास, ये तो मैं इनको सालों से देख रहा हूं, अरे ये मौलाना ये तो कहीं से, कब से इनको देख रहा हूं, तो कब से देख रहे हैं, तो क्या हुआ? यही बात तो कुफार मुशरिकीन ने कही थी ना, मान यहां पर रसूल या कुल काम व यमशी फिल अस्वाक, ये कौन से रसूल है, ये तो रोज बाजार में दिखते हैं। तो हमें जाफिशानी कुर्बानी देने वाले असातिज़ाए किराम की कदरदानी की जरूरत, चापलूस की चापलूसी करने वाले की नहीं, जो जाफिशानी करते हैं, मेहनत करते हैं, उन उलमा की कदरदानी की आज जरूरत। आवाम को चाहिए, लोगों को चाहिए,
कि उलमा के साथ दिल से मोहब्बत करें। हमारे इस मदरसे के साथ बस्ती वालों को चाहिए कि टूट कर मोहब्बत करें, हमारी जान लगे, हमारा माल लगे, हमारी सलाहियत हमारे मदरसे पर लगे। और कहीं ऐसा ना हो कि हम उलमा की शान में गुस्ताखी करें, दीन के शोबों के बारे में हमारी जुबान से कुछ कभी गलत निकल जाए। हजरत मौलाना आशिक इलाही साहब के बारे में मशहूर है, 1.5 साल की मुद्दत में 3 मरतबा उनकी कब्र खोली गई। तीनों बार ये देखा गया कि न कफन मैला हुआ है, न बॉडी पोसीदा हुई है। 1.5 साल की मुद्दत में 3 बार ये माजरा देखा गया। तो हजरत के फर्जंद के पास लोग गए और पूछा कि आपके अब्बू जी का क्या अमल है कि जिसकी वजह से इनको ये मकाम और मर्तबा मिला। फरमाया ऐसा कोई खास अमल तो नहीं, यहां एक बात याद है कि जिस तरह हम लोग कुरान शरीफ के सामने पांव नहीं फैलाते हैं ना, तो हमारे अब्बू जी ने, मौलाना आशिक इलाही साहब ने पूरी जिंदगी कभी भी किसी हाफिज के सामने पांव नहीं फैलाया, इसलिए कि उसके दिल में भी अल्लाह का कलाम मौजूद। हजरत गंगोली रहमतुल्लाह अलैह की वो मशहूर बात जो किताबों में मिलती है कि जो उलमा की गुस्ताखी करेगा उसकी कब्र खोल के देख लेना, उसका मुंह क़िबले से फेर दिया गया। हमें उलमा की अज़मत की जरूरत है, हमें मदरसे से मोहब्बत की जरूरत है, इसके दरोबान से, इसके एक एक पत्ते बूटे से हमें मोहब्बत होनी चाहिए। कौम हमें पैसा दे रही है, कौम हमें माल दे रही है, जरूरत है इस बात की कि उम्मत हमको कुछ दे रही है तो हमें भी उम्मत को कुछ देने की जरूरत है। और बस्ती से आने वाले जो मेहमान हैं उनकी खिदमत में भी दरख्वास्त है कि बच्चों की मुकम्मल तालीम और तरबियत सिर्फ मदरसे या सिर्फ उस्ताद से नहीं होगी, उनको भी कुछ रोल उसमें अदा करना पड़ेगा। स्कूलों में बाज मरतबा बेवकूफ बना दें, वो स्कूलों में जहां दीनियात के नाम पर कुछ सिखाया जाता है, क्या बेवकूफ बनाते पता है कि 10-15 दुआ याद करा दें, मेहमान आए तो मैं बेटा खड़ा हो जा, खाने की दुआ सुना, सोने की दुआ, वो 10-12 दुआ सुना देता है। घर पे जाके भी वो मम्मी को 10-12 सुना देता है, तो मम्मी पापा ने तो कभी दुआ सुनी नहीं और पढ़ी भी नहीं, तो वो समझते कि अल्लाह में तो जमान बनकर मेरा बच्चा आ गया है, मुफ्ती जमान अब बन गया है, 12 दुआएं याद कर ली, इससे बड़ा और क्या हो सकता है। नहीं, ये सब कुछ नहीं, ये बेवकूफ बना है। ये तमाम दीनियात के जितने डिपार्टमेंट हैं, अकायद है, तस्वीर कुरान मजीद है, ये सब कुछ है। बाज स्कूलों में जो इस्लामिक स्कूल है वहां ये बेवकूफ बनाया जा रहा है कि तुमको मकतब भेजने की जरूरत नहीं, हम लोग ही पढ़ा देंगे, आप जाकर देखो वहां क्या पढ़ा रहे, कितना पढ़ा रहे, 12 दुआ याद करा के बेवकूफ बना रहे, ये धोखा दे रहे। तो बहरहाल आपकी जिम्मेदारी है कि इन बच्चों ने मदरसे में अगर कुछ सीखा है तो सीख लेना काफी नहीं, प्रैक्टिकली लाइफ अमली जिंदगी में वो आया कि नहीं आया वो माँ बाप की जिम्मेदारी। मिसाल के तौर पर मौलाना साहब ने उस्ताद जी ने याद करा दिया कि बेटा खाने के पहले की दुआ है बिस्मिल्लाही व बरकतिल्लाह, उस्ताद ने याद करा दिया अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अत्अमना व सक़ाना व जअलना मुस्लिमीन, याद करा दिया। लेकिन ये याद कर लेना थोड़ी काफी, बच्चे में वो अमल जिंदा हुआ के नहीं, वो जिम्मेदारी तो माँ बाप की है। उस्ताद तो घर पर दावत के लिए रोज आएंगे नहीं, कभी कभार आ जाए वो भी गनीमत है, और बुलाया भी नहीं जाएगा, तो ये अमली जिंदगी में लाएगा कौन, वो माँ बाप लाएंगे, वो माँ बाप की जिम्मेदारी। बहरहाल हमारी निगाहों में इन मकातिब दीनिया की अहमियत बहुत ज्यादा होनी चाहिए, हमारे उन उस्तादों के लिए दिल से बहुत दुआएं होनी चाहिए, इसलिए कि बेसिक तो हमारे अंदर उन्होंने ही रखा है ना। मैं एक बात अर्ज करूं, बुखारी शरीफ की उस्ताद पढ़ा, बुखारी शरीफ के दर्स में उस्ताद मोहतरम ने एक रिवायत के जैल में 21 अहवाल बताए, 21 में से आज पाव भी आ गया, आधा भी नहीं, पाव भी नहीं और एक भी नहीं आया, याद है किसी को? ऐसे हजारों अहवाल हजारों चीजों में आए, लेकिन अभी 6 बच्चों ने 6 कलमे सुने, वो 6 कलमे हमने भी बचपन में पढ़े, जैसे उन्होंने पढ़ना शुरू किया हमारी जबान पर आना शुरू हो, उसको कितना लंबा जमाना हो गया, बुखारी शरीफ तो उसके काफी सालों बाद पढ़ी, पता ही चला कि वो पिलाया गया था, वो दर्दे दिल से लिया गया था, वो जागुसी हो गया, वो आज भी जबान पर आ जाता है। ये मकाम और मर्तबा है मकाम के साथ।
इज़े इकराम का, तो बस्ती के जिम्मेदारान की खिदमत में दरख्वास्त है कि आप अपने घर पर इसकी फिक्र और मेहनत करें। इस सिलसिले में एक वाक़या कहकर अपनी बात मुकम्मल करो, जैसे अभी पिछली मजलिस में इस आजीज़ ने अर्ज़ किया था, माला तुहिब्बु अन तकून, बच्चों को ये बावर कराते रहने की ज़रूरत है कि प्यारों आप फ्यूचर में क्या बने, है ना, ये पिछली मजलिस में बात आई। तो इस पर एक वाक़या अर्ज़ करो कि एक उस्ताद ने, चाहे स्कूल के हो या जो भी हो, छोटे छोटे नौजवानों से पूछा कि बच्चों आप फ्यूचर में, मुस्तकबल में क्या बनना चाहते हैं। कोई बच्चा बोला डॉक्टर, कोई बोला इंजीनियर, कोई बोला फुना फुना। एक बच्चे ने जवाब दिया, उस्ताद जी मैं सहाबी बनना चाहता हूं। उस्ताद जी एकदम परेशान हो गए, ये बच्चा क्या बोला। उस्ताद ने उसको बुलाया, बेटा इधर आओ, आपने बोला कि मैं सहाबी बनना चाहता हूं, तो आपको पता है सहाबी का डेफिनेशन क्या है, सहाबी किसको बोलते हैं आपको पता है। कहा कि नहीं उस्ताद जी, वो मक्तब का बच्चा, उसको थोड़ी नुखबा की सहाबी की तारीफ याद होगी कि मन लबी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुमिनन व माता अला इस्लाम व इन तखललत बिहि रिद्दतुन, फिर व इन तखललत बिहि रिद्दतुन में शाफिया का कौल है, हनफिया का इख्तिलाफ है, वो थोड़ी उसको मालूम, न सहाबी की तारीफ उसको याद। बोले उस्ताद जी मुझे तो नहीं मालूम, तो फिर बेटा आपने क्यों बोला कि मुझे सहाबी बनना। बड़ी प्यारी बात बताई बच्चे ने। बच्चे ने कहा कि उस्ताद जी मेरी अम्मा रोजाना घर में, हम लोग रात में पहले मम्मी को बोलते थे सोने से पहले कहानी सुना, तो कहानी सुनाते तो हमको नींद आ जाती है, हमारी मम्मी ने यह निज़ाम बनाया कि रोजाना सोने से पहले वो हमको सहाबा के वाक़यात सुनाती, रोज एक दो सहाबी के वाक़यात, तो रोजाना सहाबी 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 सुनकर उस बच्चे के दिल दिमाग में यह आ गया कि इस दुनिया की सबसे टॉप क्लास एवन जमात का नाम सहाबी है, इसलिए मुझे भी सहाबी बनना है। मुझे नहीं पता सहाबी क्या होता है, लेकिन रोज मैंने सहाबी की कहानी सुनता हूँ मेरी मम्मी के जरिए, इसलिए मुझे सहाबी बनना है। देखो अंदाजा लगाओ घर की तालीम और तरबियत का कितना असर होता है। अल्लाह अज़्ज़ व जल से दुआ है हमारी इस जामिया को रब्बे करीम खुद कबूल फरमाए, हमारे इन असातिज़े किराम की जाफिशानियों को शरफ कबूल इनायत फरमाए। एक लतीफे पर अपनी बात मुकम्मल करूँगा, दो तीन मिनट और तशरीफ रखें, शायद पिछली बार भी सुनाया था, बस्ती के मेहमान तशरीफ फरमाए तो वो भी थोड़ा फ्रेश हो जाए, और हजरत उस्ताद हजरत मुफ्ती रुहुल अमीन साहब के खिताब से पहले थोड़े आप फ्रेश हो जाए, इसलिए ये लतीफा सुन लें। अभी ये सब बच्चों ने शेरवानी पहनी है, इसी पर लतीफा पेश खिदमत है। लतीफे का पैगाम ये है, खासतौर पर जो हजरात अहले खैर होते हैं, अपना माल मस्जिद मदरसे पे लगाते हैं, उनकी खिदमत में ये पैगाम है कि जब भी हम किसी पर एहसान करें तो एहसान न जताएं, ला तुबतिलु सदकातकुम बिलमन्नि वल अदा, एहसान न जताएं। सलासतुन ला युकल्लिमुहुमुल्लाह, रिवायत मौजूद है कि तीन लोग ऐसे हैं कल कयामत में अल्लाह उन पर नजर रहमत नहीं करेंगे, दर्दनाक अज़ाब होगा, वो कौन होंगे, उसमें से एक एहसान जताने वाला। शेरवानी पर अपनी बात मुकम्मल करनी है। एक गरीब दूल्हे की शादी थी, उसके पास शेरवानी है, माशाल्लाह ठंडी के सीजन अब जा रहे हैं, थोड़ा अफसोस भी हो रहा है कि ठंडी क्यों जा रही है, शानदार शेरवानी, जुब्बा उब्बा बंठन, मौलाना लोग रुमाल भी उसी में ज़्यादा लगाते हैं, शेरवानी कोटी कोटी भी उसी में पहनते हैं। अब देखो गरीब से वैसे अपनी असली हालत पे आ गए, तो वो ज़्यादा झजता है, मौलाना की शान दो चार रुमाल तो होने ही चाहिए। तो बहरहाल वो गरीब थे, उसने अपने अमीर दोस्त को कहा कि भाई तेरे पास बहुत सारी शेरवानी है, मुझे हमारी गुजराती लैंग्वेज में मुझे भाड़ोती मिलेगी, आरियतन मिलेगी पहनने के लिए। बोला क्यों नहीं मिलेगी, तू मेरा दोस्त है ज़रूर दूंगा। वो शादी के दिन उसकी शेरवानी पहनकर आया, अब वो उसका दोस्त था तो वो उसके बाजू में बैठा था, वो भी शानदार शेरवानी पहनकर आया, तो मजमा परेशान था कि दोनों में दुल्हा कौन है, शादी तो एक ही है। तो एक बंदा आया कि भाई तुम दोनों में दुल्हा कौन है, तो अमीर शेरवानी का मालिक बोला कि दुल्हा तो ये है लेकिन शेरवानी मेरी है। वो गरीब नाराज हुआ कि यार तू मेरे फजीते क्यों कर रहा है, तेरे से पूछा कि शेरवानी किसकी है, ऐसा क्यों जता रहा, जो पूछा है दूल्हा कौन है बता देंगे, ये दूल्हा है, शेरवानी क्यों बोल रहा है, सॉरी सॉरी अब नहीं बोलो। फिर थोड़ी देर बाद दूसरा है, भाई तुम दोनों में दूल्हा कौन है, तो कहा कि दूल्हा तो ये है लेकिन शेरवानी मेरी नहीं। फिर शेरवानी बोला, तेरे से शेरवानी पूछा क्यों एहसान जता रहा। तीसरा, दोनों में दुल्हा कौन, कहा दुल्हा तो ये है
लेकिन शेरवानी ना इसकी है ना मेरी, फिर शेरवानी बोला। फिर चौथा है, तुम दोनों में दुल्हा कौन? कहा दुल्हा तो ये है, लेकिन अब शेरवानी के बारे में मैं कुछ नहीं बोल रहा, चुप। यानी वो शेरवानी बार बार बोल रहा है, जिस पता ही चला इस लड़की वैसे के फितरत में एहसान जताने की आदत होगी ना, तो वो कहीं ना कहीं जताए। हदीस शरीफ में हमें क्या सबक दिया कि दाहिने हाथ से अल्लाह के नाम है, इस तरह तो के भाई को भी पता ना चले। आज तो क्या होता है, ऐलान हो रहा है, आ हाजी साहब एडला एपा। एक जलसे में, कई जलसों में हमने देखा, एक इलाके का नाम नहीं लूंगा माजरत के साथ, वहां ऐसा देखा कि टोटल मकतब का जलसा 3 घंटे चला होगा और 2.5 घंटे बिना रुका लगा, 2.5 घंटे आ हाजी साहब एडला एपा, आ हाजी साहब 2.5 घंटे ये ऐलान हुआ, मां बगिया 1.25 घंटे में जलसा हुआ। क्या जरूरत हाजी साहब के नाम के साथ, और मस्जिद बनाई तो एक पूरा बोर्ड लगा हुआ है, फुला यूके ना हाजी साहब, फुला फुलाना हाजी साहब, भाई इसकी क्या जरूरत। अल्लाह करे जब हमने दिए हैं तो शोबाजी की क्या जरूरत है। अल्लाह ताला इखलास नसीब फरमाए, रियाकारी से हमारी हिफाजत फरमाए। 2 मिनट और झेल लीजिए, हमारी ये मजलिस दुरूद शरीफ की मजलिस हो जाए। इसलिए आजीज आपकी खिदमत में अली से लेकर यहाँ तक आप अलैहिस्सलाम के अल्फाज सुनाएगा, आप सब जी जी में दुरूद शरीफ पढ़ लीजिए, ताकि दुरूद शरीफ पर इस आजीज की गुफ्तगु का इख्तिताम हो। अलिफ ने कहा अहमद आ गए, उम्मी आ गए, औला आ गए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बा ने कहा बशीर आ गए, ता ने कहा तनवील आ गए, था ने कहा ताबिल आ गए, जीम ने कहा जमील आ गए, जवाद आ गए, हा ने कहा हकीम आ गए, हाफिज आ गए, हिजाजी आ गए, खा ने कहा खातमुन नबीयीन आ गए, दाल ने कहा दाइयन इल्लाहि बिइज्निहि आ गए, राल ने कहा रकी आ गए, रा ने कहा रहमतुल लिल आलमीन आ गए, सा ने कहा जाहिर आ गए, सीन ने कहा सैयद आ गए, सिराज आ गए, शीन ने कहा शफी आ गए, शहीद आ गए, सौद ने कहा सफीउल्लाह आ गए, गाद ने कहा गामिन आ गए, ता ने कहा तैयब आ गए, ताहिर आ गए, ताहा आ गए, जाने कहा जाहिर आ गए, आइन ने कहा अब्दुल्ला आ गए, अजीज आ गए, आदिल आ गए, गईम ने कहा गयूर आ गए, फा ने कहा फाइन आ गए, काफ ने कहा कारी आ गए, आसिम आ गए, काफ ने कहा काफिल आ गए, लाम ने कहा लायक आ गए, नीम ने बहुत झूम कर कहा मोहम्मद आ गए, महमूद आ गए, मुजम्मिल आ गए, मुद्दतिल आ गए, मुस्तफा आ गए, नून ने कहा नदीर आ गए, वाव ने कहा वकील आ गए, हा ने कहा हाशमी आ गए, हमजा ने कहा आखरी आ गए, रह गई थी या बोली यासीन आ गए, यतीम आ गए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। कुल्लमा ذكره الذاكرون وكلما غفل عن ذكره الغافلون وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين।